दोस्तों चाबी पानी लेने के बाद जैसे ही निकले थे तो गाड़ी में अजीबोगरीब आवाज आने लगी थी, अब नट गिर गए थे। तो अभी हम वापस चल रहे हैं जयपुर रोड। तो आप सोच रहे हैं जयपुर रोड, तो जयपुर रोड इसका है माइका, तो माइके से इसकी करवाते हैं रिपेयरिंग। जानटी भैया के पास गाड़ी पहुंचवा दी और ये वाले नट थे गिर गए, ये मैंने न्यू ले लिया। अब इसकी फिटिंग चल रही है, अंदर वो एक खोल रहा है। और अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। करते हैं आज का नए व्लॉग की शुरुआत। और इधर मामा जी अपनी गाड़ी को उतार रहे हैं नीचे। और आप सोच रहे होंगे आज मामा जी साथ में, तो यस, सुबह सुबह मामा जी आ गए थे। मामा जी की गाड़ी खड़ी है उधर और इधर खड़ी है पिकअप। और इधर मामा जी अपनी अल्टो निकाल के अब वापस बाहर निकालेंगे। गाड़ी को यहीं रोकेंगे, इस गाड़ी को हम यहीं रोकेंगे और उस वाली अल्टो को लेके अब निकलेंगे बीकानेर की तरफ। और बीकानेर काफ़ी काम है, तो काम क्या है वो आज लगातार बने रहे। तो आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार बनने वाली है और बहुत ही इंपॉर्टेंट बनने वाली है। तो आज की वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, साथ साथ कमेंट भी कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप भाइयों को मिल जाए। तो फिलहाल मामा ने गाड़ी निकाल ली है बाहर और अब रवाना हो रहे। बिस्मिल्लाह दी बरकत। झोंपड़ी को कहेंगे बाय बाय और उसके बाद निकलते हैं बीकानेर की तरफ। और भी मैं अकेला नहीं हूँ, और भी बंदे मेरे साथ हैं, वो भी दिखाएंगे और आपको भी लाएंगे। सामान आज लगभग मैं ले आसूँ, वो काल अड़बी कन जाऊँ है। इंजन फिट कर दिया तो किस काम है? तेरे किस काम है? तेरे किस काम है? मेरे तो ही है। अठे ही है, चल रहा है ये अठे के करे तन बैठना हूँ, हैं? तन बैठना हूँ, जय कोनी जाऊँ तो ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। क्या कर रहे हैं? काम हो जी कर लेते यूट्यूब ला चालू के राजी करा हाजी पटना क्या करता है? चलता है लाल। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं बीकानेर और बीकानेर में एक दो काम हमने कर लिए और अभी थोड़े से काम और है। और बाकी अपनी दुकान के लिए लेना है, टूल्स लेना है। तो टूल्स काफी कम थे, तो जगदीश ने बोला है कि भाई साहब टूल लेके आना। तो टूल भी अपने को लेने हैं और बीकानेर में कई काम है आज पूरे करने वाले हैं। और हमारे ड्राइवर आज आपको पता है 300 रुपये किराए पे अमीन मामा को लेके आए और ये हमारे खलस से 200 रुपये वाले। तो ये दोनों आगे बैठे और हम पीछे सेठ साहब बैठे पीछे। और अभी चलते हैं, सबसे पहले इनको फटकते हैं और उसके बाद अपने बढ़िया बीकानेर मशीनरी वाले के पास जाके टूल्स लेंगे। और टूल्स भी कौन से लेंगे तो टोटल आज आपको दिखाने वाले, तो वीडियो स्किप मत करना और वीडियो पे बने रहना। आज का हाल हवाल देंगे। और माशाअल्लाह ये हमारी बीकानेर सिटी। बीकानेर में तो ट्रैफिक का कहना ही क्या, इतनी ज़्यादा ट्रैफिक है ना, मिनटों में जाम लग जाता है और काफ़ी गाड़ियाँ रुक जाती है। और हमारी छोटी सी गाड़ी ये भी रुक जाती है इन लोगों की वजह से। अच्छा चल ठीक है। तो मामा जी का कहना है कि सबसे पहले अपने पेट पूजा कर लेते हैं, क्योंकि 2 बज चुके हैं, अभी तक हम लोगों ने खाना नहीं खाया। क्योंकि पहले काम, जिस काम से हम गए होते ना, वो बहुत टफ काम था, लेकिन वो माशाल्लाह 90% तक बन चुका है। लेकिन अब देखो आगे कोशिश जारी है। तो अभी खाना वाना खाएंगे और सबसे पहले रास्ते में चलते चलते आप दोस्तों को चीज़ दिखाएंगे, सूर सागर, जो जब मैं पढ़ता था ना तो गंदी नाली से, गंदे पानी से भरा हुआ था, लेकिन अब काफ़ी उसको लुक वाइज दीजिए, जैसे काफ़ी बाहर के लोग आते हैं देखने के लिए। तो सामने इधर सूर सागर और उसके सामने है जूनागढ़। और एक बार यहीं से व्यू चेक कराता हूँ। अब देखिए सामने चेक करो, ये टोटल सूर सागर की बाउंड्री और अच्छी तरीके से पानी वगैरह भर रखा था, लेकिन अब तो पूरा खाली पड़ा है, अब इसमें पानी वगैरह कुछ नहीं है। और इधर है जूनागढ़। तो ये तो हमारी बीकानेर की शान है और काफ़ी बड़ा है और काफ़ी बार मैंने देखा है। और जिस दोस्तों ने देखा है तो एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना कि अंदर का व्यू कैसा है। और माशाल्लाह यहाँ इसकी है एंट्री गेट। तो जूनागढ़ का एक ही द्वार है एंट्री गेट, तो एंट्री गेट है यहाँ। तो इंशाल्लाह कभी आएंगे आपको भी पूरा विजिट कराएंगे, आपके सामने एक वीडियो बना के देंगे। तो माशाल्लाह काफ़ी गुलाबी नगरी सी लग रही है और ये है बीकानेर की शान। और ये अभी हम निकलेंगे एक बढ़िया से होटल, वहाँ पे खाएंगे खाना और खाना खाने के बाद आगे का काम। तो ये है सामने कयम रोड, बियर बार याद है, बियर बार, एक बियर गेंड होनी सामने। मैं
काले मुंह वाला दे ऑर्डर दे फटाफट। सेव टमाटर करा के ना। तो सलाद में आ चुकी है प्यारी प्यारी हरी हरी मिर्च और प्याज नींबू। तो सब्जी अपने पास पहुंच चुकी है। दही एक तो दोस्तों रोटी आ चुकी है और हम पूरी रोटी निपटा लेते हैं और उसके बाद मिलते हैं। तू बस कर गया। तो दोस्तों पहुंच चुके हैं पीबीएम वाले चौक पे। रानी बाजार जाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे लगता था फाटक, लेकिन फाटक की वजह से ना काफी बहुत ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता था। यहाँ क्या काफी लंबी लंबी लाइनें लग जाती थी, लेकिन अब तो है ना देखो नगर निगम ने अंदर से नीचे से होते हुए ये पुलिया सी बना दी। अब रेलगाड़ी ऊपर से सीधा ही निकल जाती है और साधन है वो नीचे से चल जाता है, जिसमें क्या है अपने को आवश्यकता नहीं होती फाटक क्रॉस करने की। अंदर से सामने चेक करो और इधर से गाड़ियाँ आ रही है और इधर से मैं निकल गया और फाटक वगैरह की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये रानी बाजार जाने के लिए सबसे प्यारा रास्ता है। तो हम लोगों ने खाना वाना तो खा लिए थे और वहाँ से मैं निकल भी चुका हूँ, काफ़ी दूर आ चुका हूँ, रानी बाजार के नज़दीक हूँ। तो अब मेरे को लेनी है बाइक से संबंधित टूल्स, जैसे चाबी पाना बोलते हैं। चाबी पाना कम थे दुकान में या टूट भाग गए थे काफ़ी टाइम से, नहीं लेके गए थे, तो वो लेने मेरे को। मित्रों रानी बाजार का एरिया, तो यहाँ लगभग गाड़ियों के टायर वगैरह और गाड़ियों से संबंधित टोटल सामान यहाँ मिलता है। मशीनरी से संबंधित टोटल सामान मिलता है। मशीनरी मतलब जैसे चाबी पाने टूल वगैरह होता है वो टोटल इस मार्केट में मिलता है रानी बाजार। तो मैं यहाँ जाने वाला हूँ, तो वो दुकान है राजस्थान सेल्स वालों की, और राजस्थान सेल्स वालों में हर प्रकार के चाबी पाने टूल्स, किसी भी प्रकार की छोटी बाइक से लेके बड़े ट्रेलर तक टोटल टूल अवेलेबल होते हैं वहाँ। ये सामने वाली रोड है, ये केम रोड की तरफ चलने वाली, और ये है रानी बाजार के ऊपर की तरफ चढ़ाई की तरफ जहाँ हरियाणा होटल है। तो राजस्थान वालों की जो दुकान है ना वो हरियाणा होटल के जस्ट नज़दीक है, तो ये शॉर्टकट रास्ता रहेगा। आजा बेटे टाटा वाले, आ जाओ यार, काफी लेट हो चुके हैं यार, वेट कर रहे हैं लोग। और इसी गली में है आरोग्य मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल। सामने देखो ऑटो वालों की दुकान, छोटे है ना टैक्सी, टोटो बोलते क्या बोलते हैं, टोटो बोलते क्या बोलते हैं, पटपटी। तो ये पटपटी वालों का मार्केट है, यहाँ पटपटी वाला का टोटल सामान मिलता है। पटपटियों का टोटल सामान इस मार्केट में मिल जाता है। बैठ के फोटोज ले रहा है बेचारा, देख आया। थैंक यू भैया, थैंक्स। तो ये है वो गली जहाँ मैं पहुँचने वाला हूँ, जहाँ से मैं माल लूँगा, जहाँ से मैं लूँगा चाबी पाना। काफ़ी सफ़र करने के बाद काफ़ी भीड़ भड़के से जंग लड़ते हुए मैं पहुँच चुका हूँ बीकानेर मशीनरी। तो बीकानेर मशीनरी वालों से पता करते हैं, वहीं से हो सकता है अपने सामान ले लेंगे। यहाँ 2-3 दुकानें काफ़ी मशहूर है, काफ़ी बड़ी है, तो वहाँ से तो चलो चलते हैं, यहाँ से लेंगे अपने चाबी पाना टूल। यह है बीकानेर मशीनरी। अंकल जी चाबी पाना दिया। बबूस दिया। अरे 400 का 50 नहीं है। 40 रुपये मर्जी में कर दिया। बताओ ये छोटी गोटी वो तो है नहीं मार बना उड़ो ऐसे एक में है नहीं एक कितना 2 फुट के ले लो
ठीक है तू सारा तो टोटल सारो सामान लियो ले और भाईजी बनाने लग रहे बिल। तो देखा कितने को चुनो लगे। तो दोस्तों बीकानेर मशीनरी से हमने सामान सारा ले लिया और उसके बाद अब चल रहे हैं वापस दुकान की तरफ। और बाकी जो सामान है मेरा टोटल ये थैली में पैक करवा दिया और ये आया 2000 रुपये का। चाबी पानी लेने के बाद जैसे ही निकले थे तो गाड़ी में अजीबोगरीब आवाज आने लगी थी। अभी फिलहाल वैसे आवाज नहीं, जैसे गाड़ी उठा रहे हैं वापस थोड़ा रेस्ट हो रहे ना तो कट कट की आवाज आ रही। तो मैंने देखा बोनेट उठा के देखा उसमें नट गिर गए थे। तो अभी हम वापस चल रहे हैं जयपुर रोड। तो आप सोच रहे हैं जयपुर रोड, तो जयपुर रोड इसका है माइका। तो माइके से इसकी करवाते हैं रिपेयरिंग, जाके मिस्त्री से पूछते हैं और अच्छा सा नट लेके वापस सेटिंग करवाते हैं। अब वो नट डलवाना है। चलो सबसे पहले मिस्त्री से पूछते हैं क्या वो सेट हो जाएगा। अगर हो जाता है तो कंपनी के जस्ट बाहर ओरिजिनल पार्ट जेन्युइन पार्ट की एक दुकान है वहां से लेंगे। और कंपनी में अगर करवा लेंगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कंपनी में डालने के बाद काफी टाइम लग जाता है, काफी भीड़ भाड़ होती है। तो अब क्या है बाहर से देखते हैं। तो बाहर एक ओरिजिनल नट वगैरह टोटल पार्ट्स मारुति सुजुकी अरेना के मिलते हैं। तो वहां जाके पता करते हैं, अगर मिलते हैं तो वो डलवाएंगे और आपको भी दिखाएंगे कौन से नट खराब रखे थे। अब जैसा कि कट कट की आवाज ये सामने, देखो चलती चलती गाड़ी में अजीबोगरीब आवाजें आने लगी। अगर नया बंदा होता और जिसको गाड़ी के बारे में नॉलेज नहीं है तो वो नुकसान कर सकता था, लेकिन आपका भाई तो मिस्त्री है तो वैसे पता कर लिया कि क्या दिक्कत है। जैसे ही पता चला तो चाबी पाना लेके सीधे में चल दिया जयपुर रोड। और जयपुर रोड है इसका माइका। तो माइका से इसकी पूरी रिपेयरिंग करवा लेंगे और सेटिंग भी अच्छी तरीके से करवा लेंगे। आंटी भैया के पास गाड़ी पहुंचवा दी और ये वाले नट थे गिर गए, ये मैंने न्यू ले लिया। अब इसकी फिटिंग चल रही है, अंदर वो एक खोल रहा है और उसके बाद ये नए लगा देंगे, सेट कर देंगे एकदम बढ़िया तरीके से। आंटी भैया ने ना वो नट वगैरह टोटल टाइट कर दिए और अब चलते हैं वापिस। और इस गैराज को कहते हैं बाय बाय। मेरे गाड़ी को ये गैराज देखना जरूरी था। छोटे छोटे 2 नट थे और 2 नटों को अब सेट करवा दिया मैंने वापस। तो दोस्तों अब रवाना हो चुके हैं मार्केट की तरफ। और मामा जी और वो फिलहाल रियाज भाई वो भी मार्केट ही है। तो चलते हैं उनको पिक करना है और उसके बाद दुकान के लिए सामान भी लेना है। तो अब रवाना हो चुके हैं हम जयपुर रोड से। तो दोस्तों अब रवाना हो चुका है और गाड़ी मेरी एकदम वापस सेट हो चुकी है। मतलब थोड़ी सी आवाज आने लगी, आते ही हमने इस गाड़ी को सेटअप करवा दिया। बीकानेर पब्लिक पार्क वाली ये साफ सुथरी रोड है, ऊपर भी देखो ट्रेलर ही पलटा मार चुका है सामने, देखो पूरी गाड़ी टेढ़ी पड़ी है। और ये है पब्लिक पार्क का नज़ारा। और पब्लिक पार्क में ही एक पाकिस्तान की टैंक खड़ी है जो काफ़ी पुरानी है, वो भी थोड़ा सा उसका भी विजिट करा देंगे। सामने माशाल्लाह इतना बड़ा सा चौक बना रखा है और पब्लिक पार्क का नज़ारा ही कुछ अलग है। और यह है सेल्फी पॉइंट बीकानेर का। रखे 14 लाख क्या घूम घुमा के सारा बीकानेर में काम करने के बावजूद नाइट हो चुकी है काफ़ी और मैं पीछे रेस्ट कर रहा हूँ। और अमीन मामा आगे चला रहे हैं गाड़ी और रियाज भाई भी अपना मोबाइल में एंजॉय ले रहे हैं। अब चल रहे हैं गांव की तरफ और लगभग 8:30 बज चुके हैं। सारे दिन बीकानेर में व्यस्त है और सारा काम छोटे मोटे सब आज निपटा के आए। तो फिलहाल आज का व्लॉग यहीं एंड करेंगे। तो आज का व्लॉग कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करना, साथ साथ शेयर का बटन भी दबा देना और बेल आइकन प्रेस जरूर कर देना। दिल्ली में और तो इंशाअल्लाह कल का व्लॉग आएगा 17 टू दिल्ली का, तो वहाँ भी काम है तो कंटिन्यू बने रहना। और कल का
व्लॉग देखने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ साथ बेल आइकन प्रेस करना। थैंक यू, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज।